कहाँ से इलाज करा रही हैं? इलाज की मोशन सिकनेस है। डॉक्टर साहब ने क्या कहा? डॉक्टर के पास अभी नहीं गई। कहाँ दर्द हो रहा है? सिर में। हिस्से में देखे कहाँ हो रहा है? यहाँ बीच में। हाथ हटाना। अब बताइए कहाँ हो रहा है? हो रहा है अभी भी? हो रहा है अभी भी? बिल्कुल नहीं हो रहा है आपके दर्द, बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। कहीं दर्द नहीं है आपके। मैं पूरे परिमाण के साथ कह रहा हूँ, मेरा चैलेंज है ये, बिल्कुल दर्द नहीं हो रहा है। मशीन लगा दी जाए।